आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, हमारा चैनल हेल्दी रहिए ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे दिख रहा ये लाल बटन प्रेस करें और उसके बाद ये घंटी का निशान ज़रूर दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद। नमस्कार, हेल्दी रहिए यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। यहाँ हम लेकर के आते हैं आपके लिए स्वास्थ्य संबंधी, सौंदर्य संबंधी टिप्स हिंदी में। आइए जानते हैं आज के विषय के बारे में। आज का विषय है खांसी दूर करने के अचूक घरेलू उपचार और दवाइयाँ। आइए सबसे पहले जानते हैं खांसी के बारे में। खांसी गले में होने वाली एक बीमारी है जो छाती में जमा कफ, सांस की नली और फेफड़ों में इन्फेक्शन के कारण होती है। खांसी होने का मुख्य कारण संक्रमण है, जैसे सर्दी, नज़ला, जुखाम। लेकिन संक्रमण के बिना भी खांसी हो सकती है, जो आमतौर पर दम घुटना, प्रदूषण, गैस्ट्रोएसोफेगल रिफ्लक्स डिजीज़, अस्थमा, फेफड़ों में ट्यूमर, दिल का दौरा पड़ना, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस जैसी खांसी के मुख्य कारक हैं। खांसी और सर्दी का आपस में बहुत ही गहरा संबंध है। सर्दी या ठंड लगने के साथ ही छींकें आना शुरू हो जाती हैं और छींकों के बाद खांसी। वैसे आमतौर पर खांसी दो प्रकार की होती हैं, पहली बलगम वाली खांसी और दूसरी सूखी खांसी। आज इन्हीं दो प्रकार की खांसियों के बारे में हम आपको बताएंगे कि क्या है इन खांसियों के होने के कारण और उनको दूर करने के क्या क्या इलाज हैं। आइए जानते हैं खांसी होने के कारण। सर्दी, नज़ला, जुखाम, वायरल इन्फेक्शन और फ्लू ये खांसी होने के कारण बनते हैं। धूम्रपान का अधिक सेवन करना भी खांसी होने का कारण होता है। धूल मिट्टी के वातावरण में अधिक रहना, अस्थमा, टीबी या किसी बड़ी बीमारी से ग्रस्त होना, फेफड़ों में कैंसर या फिर गले में कैंसर की बीमारी भी खांसी के कारण होते हैं। आइए जानते हैं खांसी के घरेलू उपचार के बारे में। खांसी कोई लाइलाज बीमारी नहीं है, लेकिन जब संक्रमण ज़्यादा फैलने लगता है तो यह एक भयंकर बीमारी का रूप ले सकती है, जैसे टीबी, दमा आदि। लेकिन साधारण तौर पर हम इसका इलाज घरेलू उपचार के द्वारा ठीक कर सकते हैं, जो बहुत ही आसान और कारगर हैं, जिसके लिए हम अपने लेख में आपके लिए लाए हैं कई प्रकार के प्रसिद्ध और कारगर खांसी के घरेलू नुस्खे, जो कि इस प्रकार हैं। इंग्लैंड की नेशनल हेल्थ सर्विस के अनुसार शहद और नींबू के मिश्रण का सेवन खांसी को दूर करने का एक अच्छा घरेलू उपाय है, जो खांसी को कुछ ही समय में समाप्त कर देता है। खांसी के दौरान मुंह में एक छोटा सा अदरक का टुकड़ा रखकर चूसने से खांसी बंद हो जाती है। काली मिर्च या दक्खनी मिर्च मुंह में रखकर चूसने से खांसी में आराम मिलता है। तुलसी के चाय का सेवन भी खांसी को रोकने में रामबाण औषधि का काम करता है। रात्रि के समय ज़्यादा खांसी आए तो मुंह में लौंग को रखकर चबाने से खांसी में तुरंत आराम मिलता है। आधा चम्मच शहद और आधा चम्मच प्याज के रस को मिलाकर सेवन करने से खांसी में आराम मिलता है। अनार का जूस निकालकर उसे गुनगुना कर लीजिए। इसके बाद इसका सेवन काले नमक के साथ कीजिए, खांसी में तुरंत आराम मिलेगा। खांसी में शहद का सेवन बहुत ही लाभकारी है। इसका इस्तेमाल बच्चे, जवान, बूढ़े सभी स्तर के लोग कर सकते हैं। एक एक चम्मच दिन में 3 बार लेने से खांसी पूरी तरह से समाप्त हो जाती है। तुलसी, अदरक, लौंग, इलायची और काली मिर्च का काढ़ा तैयार कीजिए और निरंतर इसका सेवन कीजिए। पुरानी से पुरानी बलगम वाली खांसी हो या फिर सूखी खांसी, इस काढ़े के सेवन मात्र से ही जड़ से खत्म हो जाएगी। कफ वाली खांसी को दूर करने के उपचार: सूखा आंवला और मुलेठू को पीसकर चूर्ण बना लीजिए। इसका सेवन नित्य सुबह शाम खाली पेट 1-1 चम्मच कीजिए। इस चूर्ण का सेवन करने से छाती में जमा कफ पूरी तरह से साफ हो जाता है और खांसी जड़ से समाप्त हो जाती है। सूखी खांसी का उपचार: आधा चम्मच शहद में 1/4 चम्मच दालचीनी पाउडर मिक्स कर लीजिए। इसी प्रकार इसका सेवन दिन में 3 बार लगभग 2-4 दिनों तक कीजिए। पुरानी से पुरानी सूखी खांसी भी जड़ से खत्म हो जाएगी। आइए जानते हैं खांसी के इलाज में परहेज के बारे में। ठंडी चीज़ों का सेवन बिल्कुल भी ना करें, जैसे ठंडा पानी, कोल्ड ड्रिंक, फ्रिज में रखा खाने की चीज़ें। दूसरा, तला भुना और मिर्च मसालेदार खाद्य पदार्थों का सेवन कदापि ना करें। दही, चावल और केला आदि का सेवन ना करें। गर्म खाद्य पदार्थों के खाने या पीने के तुरंत पश्चात किसी भी ठंडी चीज़ को ना खाएं या पिएं। आइए जानते हैं खांसी के इलाज के बारे में। यदि किसी व्यक्ति को लगातार 3 हफ्तों से ज़्यादा खांसी हो और उसकी खांसी में कोई सुधार ना हो रहा हो, तो ऐसी स्थिति में देर किए बगैर फ़ौरन डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। वैसे तो खांसी कोई गंभीर समस्या नहीं है, लेकिन कई मामलों में लंबे समय से चल रही खांसी भयंकर बीमारियों का रूप ले सकती है, जैसे फेफड़ों का कैंसर या दिल की गति का रुकना आदि।
नीचे कुछ कारण दिए गए हैं। इन स्थितियों में डॉक्टर की सलाह लेना अनिवार्य है। खांसी के साथ खून का आना, खांसी का लगातार बढ़ते चले जाना, खांसी का गंभीर रूप धारण कर लेना, सांस लेने में परेशानी होना या सीने में दर्द होना, वजन का लगातार घटते चले जाना, गर्दन के आसपास सूजन या गांठ का बन जाना, काफ़ी लंबे समय से चल रहे बुखार का ठीक ना हो पाना आदि। अब जानते हैं खांसी की दवा के बारे में। मुख्यतः कफ मेडिसिन सूखी खांसी को कम करने के लिए इस्तेमाल की जाती है, जिनमें से कुछ के उदाहरण हैं फॉल्कोडिन, डेक्स्ट्रोमेथोरन, एंटीहिस्टामिन, मुकोकिनेटिक, एनाल्जेसिक आदि। हमारे तरफ से आपको ये सलाह दिया जा रहा है कि हमारे द्वारा बताई जा रही किसी भी दवाई का सेवन डॉक्टर की सलाह के बगैर ना करें, जिससे आपका स्वास्थ्य खतरे में पड़ सकता है। आइए जानते हैं आगे खांसी के लिए कफ सिरप। बलगम वाली खांसी के लिए मुख्य रूप से इस्तेमाल की जाने वाली सिरप कुछ इस प्रकार है: निडोनिट, ग्रिलिंगटस डीएम कफ सिरप, डाबर हॉनिटस कफ सिरप, डेक्स्ट्रोमेथोरन कफ सिरप, फिनेल्फ्रिन कफ सिरप। आइए जानते हैं सूखी खांसी के लिए कौन सी सिरप इस्तेमाल की जाती हैं। सूखी खांसी के लिए इस्तेमाल की जाने वाली सिरप, जो कि वर्तमान समय में सबसे ज़्यादा प्रचलित और मार्केट में भी आसानी से उपलब्ध हैं, वो हैं रोबिटसिन ड्राई कफ सिरप फोर्ट, बेनाड्रिल ड्राई कफ सिरप और बेनालिन ड्राई कफ सिरप। धन्यवाद। अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर दें। ये वीडियो किसी और को भी लाभ पहुंचाए, इसके लिए वीडियो को शेयर कर दें। हमारे द्वारा दी गई जानकारी में कोई गलती हो तो कृपया कमेंट करके हमें बताएं, ताकि हम सुधार कर सकें। किसी तरह की अन्य जानकारी के लिए भी आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम आपको जल्दी ही जवाब देने की कोशिश करेंगे। इसी तरह की अन्य स्वास्थ्य संबंधी टिप्स पढ़ने के लिए हमारी वेबसाइट healthyraiye.com पर भी विजिट कर सकते हैं। फेसबुक पर भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। वेबसाइट और फेसबुक पेज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। यूट्यूब पर हमारे नए वीडियोज़ की सूचना पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को जरूर दबा दें। अंत में एक बात और जो सबसे ज़रूरी है, हमारे द्वारा दी गई जानकारी किसी प्रशिक्षित चिकित्सक की निगरानी अथवा राय लेकर ही प्रयोग में लाएं, ये हमारा परामर्श है। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, वंदे मातरम।